मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ एजाज। तो फ्रेंड्स, आज है दिवाली। आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। आई होप ये दिवाली पे अपना काम बन जाए, क्योंकि आज मुझे जाना था एक राइड पे, लेकिन इस एक्सटर्नल माइक की वजह से मैं नहीं जा पाया, क्योंकि पता नहीं क्या है इसमें। मैंने कई सारे एक्सपेरिमेंट कर दिए यूट्यूब को देख देख कर, फिर भी ये काम नहीं कर रहा। या तो आवाज़ बहुत ज़्यादा फट रही है या फिर आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है। अब ये आखिरी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ये कर करके थक चुका हूँ, पेट्रोल भी बहुत सारा फूक चुका हूँ। तो आज काम बन जाए, यही उम्मीद है। और आज अगर काम बन गया तो अपनी संडे को राइड पक्की है। जो आज राइड करने वाले थे वो राइड नहीं हुई है, वो राइड हम करेंगे संडे को। अभी आपसे बात करते टाइम हेलमेट ओपन है। अब मैं इस वाइज़र को बंद कर रहा हूँ। दिवाली की 4 दिन की छुट्टी हुई बेकार चली जाएगी अगर ये काम नहीं किया तो। मैं आगे की 2 छुट्टी भी इसी में गवा चुका हूँ, सिर्फ एक्सटर्नल माइक के पीछे परेशान हो चुका हूँ, बहुत सारा अपना खून जला चुका हूँ, लेकिन ये काम ही नहीं कर रहा। पता नहीं क्या है, मैं थक चुका हूँ। मैं ऑलरेडी इसको OLX पे तो बेचने के लिए डाल ही दिया है। अगर कोई मिला तो बेच ही दूँगा, नहीं मिला तो फिर देखेंगे, क्योंकि यार बड़ी उम्मीद के साथ ये चालू किया है मैंने यूट्यूब चैनल, जो मैंने ट्रैवलिंग करनी है उसके लिए। और ये काम नहीं आएगा तो फिर सब बेमतलब है ना। तो दिवाली की रौनक और दिवाली का ये त्यौहार अपने भी काम आ जाए और अपना भी कुछ शुभ हो जाए, क्योंकि कच्छ में बहुत सारी ऐसी खूबसूरत जगह है जो मुझे आपको दिखानी है और मुझे खुद को भी देखनी है, जो मैं कच्छ का होते हुए भी नहीं देख पाया हूँ। और ये तभी होगा जब ये काम करेगा। उम्मीद पे दुनिया कायम है और उम्मीद पे ही हम हैं कि ये आज काम करेगा। काफ़ी तेज़ हवा है, बाइक जैसे जैसे मैं फास्ट कर रहा हूँ वैसे हवा तेज़ होती जा रही है। ओके यार, काम बन जाए, ऐसा होगा तो भी चलेगा, तो एक राइड में कर लूँ। और अगर ये काम कर गया एक्सपेरिमेंट तो मैं यूट्यूब पे इसका वीडियो डालने वाला हूँ, आप ज़रूर देखें। और नहीं बना तो पता नहीं क्या होगा इस वीडियो का, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि काम बन जाए, अपना काम बन जाए, क्योंकि अभी तक तो निराशा ही हासिल हुई है इसमें। और मैं फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ इस चीज़ से। यूट्यूब पे दिखाए सारे नुस्खे अपना लिए हैं मैंने, ये लास्ट वाला है, ये काम कर जाए। इसमें थोड़ा बहुत मैंने अपना जुगाड़ किया है। अगर ये कामयाब हो गया तो मैं डिटेल वाइज आपको बता दूंगा कि कैसे किया है मैंने। आप भी ये अगर लेना चाहते हैं और आपको यूज़फुल हो सके ये। तो अभी हम हैं एयरपोर्ट रोड पे। मेरी राइट साइड पे है भूज का एयरपोर्ट, जो आपने मूवी देखी होगी भूज द प्राइड ऑफ इंडिया, जो एयरपोर्ट जो दिखाया गया जहाँ पे पाकिस्तान के लोगों ने हमला किया था, पाकिस्तानी सेना ने, वो एयरपोर्ट है मेरी राइट साइड। यहाँ से जो ऑफिशियली जो फ़्लाइट है बॉम्बे के लिए दो, वो है रनवे, यहाँ से जाना हो तो यहाँ से जा सकते हैं। और मिलिट्री का जो है रनवे वही सेम है, लेकिन उसका गेट उस दूसरी तरफ है। काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो चुकी है ये रोड, और सोने का प्राइस हो चुका है इस रोड पे।
भाषा आप लोग समझ सकते होंगे। मेरी हिंदी है ना जो इतनी वो नहीं है, मैं रेगुलर हिंदी बोलता नहीं हूँ, लेकिन धीरे धीरे मैं प्रैक्टिस कर कर के परफेक्ट हो जाऊँगा। अभी आप मेरे बोलने के जो लहजा बोलते हैं या क्या बोलते हैं उसको, जो टंग है वो देख रहे होंगे अटक रही है, या बीच बीच में अपनी कच्ची या गुजराती भी मिक्स कर दूँगा, तो चला लेना, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। जैसे जैसे ये मैं ब्लॉग बनाता जाऊँगा वैसे वैसे धीरे धीरे परफेक्ट हो जाऊँगा। काफ़ी ज़्यादा आगे आ चुके हैं हम अभी चलते चलते। अभी भी वाइजर ओपन है जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ। बस दिल में यही बात चल रही है कि ये काम कर जाए तो अपना काम बन जाए, आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में आए। चलिए चलिए, अपना स्टेशन आ गया, यहाँ रुकते हैं और चेक करते हैं, इस उम्मीद से कि अपना काम बन गया हो, वरना बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। तो फ्रेंड, आप लोगों ने वीडियो देख ही लिया होगा। फाइनली आज जाके मुझे रिलीफ हुई है। इतने टाइम से मैं 4-5 दिनों से, या अपनी कई 2-3 छुट्टियां भी मैंने इसी चक्कर में बेकार गई है। मैं यही यूट्यूब पे सारे ट्राई कर रहा था कि कौन सा नुस्खा काम आएगा। सभी नुस्खे मैंने आजमा लिए। आपको भी मैं ये कहता हूँ, जो भी सारे वो नुस्खे जो दिखा रहे हैं आपको कि वो सेलो टेप लगाना, पॉलीथीन लगाना, ये सब बेकार है, उससे कोई काम नहीं बनेगा। आवाज़ क्लियर आएगी नहीं, या तो फटेगी, या फिर वो विंड नॉइज़ फिर भी आती रहती है। वो सब मैंने जितने भी थे वो सब मैंने ट्राई कर लिए थे। और पता नहीं, जो SJ कैम का न्यू मॉडल है 2021 का जो नया लॉन्च है, उसमें वॉल्यूम का तो ऑप्शन आता ही नहीं है। तो मैं तो थक चुका था। आखिरी एक जो ट्राई थी वो मैं आज कर रहा था। जो नुस्खा मैंने देखा था कि जो SJ कैम का जो एक्सटर्नल माइक है 1600 रुपये का, जो मैंने मंगाया था, जो एकदम बेकार घटिया क्वालिटी का है, लेकिन उसकी कुर्बानी देनी पड़ी मुझे, उससे मुझे कट करना पड़ा। जो आप एक और नुस्खा है जिसमें लोग बताते हैं कि भाई वायर को कट करके उसका जो एडाप्टर बनाते हैं, वो एडाप्टर बनाने के लिए मैंने वो भी नुस्खा अपनाया, लेकिन वो भी काम नहीं कर रहा था। पता नहीं वायरिंग का क्या कुछ इश्यू था या कुछ काम नहीं कर रहा था, और मैं थक चुका था। वो तो जो दोस्त है वो मोबाइल वाला, वो मेरा फ्रेंड था एजाज, उसने काफ़ी ज़्यादा हेल्प की मेरी, उसने उसी की वजह से ये काम बना है। तो उसने आखिर में एक नुस्खा अपनाया अपना। ये जो आप देख रहे हो, ये मेरे मोबाइल का हेडफोन है, सैमसंग का ओरिजिनल। वो मैं क्यों बोल रहा हूँ वो भी आपको बताऊँगा। उसका जो ये हेडफोन है, ये लास्ट में जो पिन है, यहाँ से इसके जो 2 वायर आते हैं, इसमें 2 वायर होते हैं, वो उसे पकड़ कर चेक कर रहा था। मैंने वॉल्यूम चेक किया उसमें बोल कर, तो उसमें आवाज़ अच्छी तरह से क्लियर आ रही थी। उसके बाद उसने अपना जुगाड़ लगाया। हम 2 दिन परेशान हुए, उसको बेचारे को मैं काम पे परेशान कर रहा था। तो कैसे उसने ये इसको सोल्व किया है वो भी मैं आपको बताता हूँ। इस पर मैंने सेलो टेप लगा दिए, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए दूसरा हेडफोन लाया हूँ साथ में। तो ये जो है हेडफोन का पोर्शन जो है, ये ब्लैक वाला, उसके ऊपर जो ये रबड़ लगी हुई है, ये ऊपर की लगानी है, पूरा नहीं निकाल देना। ये ऊपर की रबड़ से इसको कोई भी आपका मोबाइल वाला या जो हो, जो वेल्डिंग सोल्डिंग करता हो वायर, ये पहचान वाला हो इलेक्ट्रीशियन, उसे बोलकर ये ऊपर की रबड़ निकाल कर उसके अंदर जो वायर आते हैं उसमें वो वायर सोल्ड कर दे। जो इसमें अपने 2 वायर आते हैं जो उसने इसमें सोल्ड कर दिए। लेकिन उसके लिए आपके पास ये अपना SJ कैम का एक्सटर्नल माइक होना चाहिए, क्योंकि कैमरे के अंदर तो यही पिन लगेगी और उसको आपको काटना ही पड़ेगा। 1600 रुपये पे कैंची चलानी पड़ेगी, तब ये बनेगा। और आज सुबह ही मैंने इसका ट्राई की है, और ये गोप्रो से भी अच्छा आवाज़ आ रही है इसकी। और दूसरा, मैंने जो शुरू में बोला आपको कि मैंने ये जो है वो सैमसंग का है हेडफोन, तो इसलिए कि मेरा मन नहीं कर रहा था कि मैं इस 1600 रुपये के वैसे ही इसकी
कुर्बानी दे चुका था। मैं नहीं चाहता था कि ये भी बेकार जाए अगर काम नहीं बना तो मैंने मार्केट से दूसरे जो सस्ते वाले थे हेडफोन वो लेकर मैंने ये ट्राई की 50 रुपये वाले, लेकिन इसमें काम नहीं बन रहा था, इसमें आवाज़ नहीं आ रही थी। हमने पहले इसको पकड़कर वायर यहाँ पे ऐसे उसने हाथ से पकड़कर ट्राई की, नहीं बना, तब जाके मैंने इसमें ये लगवाया और अब ये मोबाइल में भी काम कर रहा है हेडफोन में और अपने SJ कैम में भी ये काम कर रहा है। तो मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा कुछ ये सब जो एक्सपेरिमेंट है दूसरे वो ना करें। सिंपल सा एक अच्छा सा हेडफोन ले लें। अगर आप फ़ोन यूज़ कर रहे होंगे तो आपके पास अच्छा वाला हेडफोन होगा ही वो, और सिर्फ ये 1600 रुपये वाला जो आपका जो एक्सटर्नल माइक का जो एडाप्टर जो वायर है वो ले लें और किसी अपने अच्छे दोस्त के पास जाए तो फ्री में काम हो जाएगा। कुछ ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ इसके वायर जो निकाले, देखिए ये ऊपर जो हम देखते हैं काली रब जो है, इसके अंदर एक छोटा सा काला वायर होता है, उसके अंदर जो 2 वायर होते हैं, और फिर ये यहाँ पे हेडफोन पे लगा कर आप इस पर अच्छे से सेलो टेप लगा देना तो आपका काम बन जाएगा और अच्छी क्वालिटी आएगी। इसको सिर्फ आपको हेलमेट में लगा देना है जब भी आप जाओ तब, और ये रहे कि आपके मुंह के पास रहे जो हर हेडफोन में होता है, तो आपका काम बन जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो काम आए और जितना कुछ मैंने सहा है इस SJ कैम के पीछे, जितना मैंने खून जलाया आपको न जलाना पड़े और आसानी से आपका काम हो जाए। और आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि अब अपनी रोड ट्रिप चालू होने वाली है और मैं आपको कच्छ का हर एक कोना दिखाने वाला हूँ। तो बने रहें मेरे साथ। फिर से एक बार फिर सब्सक्राइब करें, चैनल लाइक करें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय, टाटा, सी यू।